मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम। आज जो है ट्यूसडे का दिन है कनाडा में, और आज यहाँ पे जो है एक स्टॉर्म की फोरकास्ट है जिसके अंदर स्नो होगी और रेन के भी चांसेस हैं। ऑलरेडी वेट हो चुका है वेदर, रोड्स आप देख सकते हैं कि सारी वेट है। और ये अभी सुबह के ऑलमोस्ट तकरीबन 9:30 हो रहे हैं, और ये जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा वैसे वैसे जो स्टॉर्म ये बढ़ता जाएगा, स्नो होती जाएगी। आई बिलीव इज अबाउट 10 सेंटीमीटर ऑफ स्नो जो है वो मोस्ट पार्ट ऑफ द ओंटारियो और जीटीए के अंदर होगी। आई ट्राई टू कवर अप as soon as I can while I drive, और जैसे भी मतलब जिस लोकेशन पे हम जाते रहेंगे I'll try to cover it up. So thank you very much for watching my channel, and मैं मज़ीद अपडेट आपको करता जाता हूँ वीडियो के अंदर। ठीक है, प्लीज स्टैंड बाय। स्टॉर्म जो स्टार्ट हो चुका है यहाँ पे, और जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा वैसे वैसे जो है यहाँ पे ये बढ़ती जाएगी स्नो। अभी तो खैर बहुत ही लाइट स्नो हो रही है और लग भी नहीं रहा कि स्नो होगी, लेकिन बहरहाल काफ़ी बड़ा स्टॉर्म इट्स ऑन द वे। शाम तक आ रहा हूँ क्या सिचुएशन होगी, कितनी स्नो होगी। अगर आप इस स्टॉर्म में कि अगर जो घर पे रह सकता है ही कैन स्टे होम, बट अगर इफ़ यू हैव टू गो टू वर्क और एनीथिंग देन प्लीज यू हैव टू बी ड्राइव वेरी केयरफुली। स्टॉर्म जो है ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और सर्दी भी शुरू हो रही है। ये फ्लरीज आ रही है, फ्लरीज तो बड़ी स्नो ही है। अभी देखते हैं, हमें भी अपनी जॉब पे निकलना है। तो ये सिचुएशन है यहाँ की इस वक्त वेदर की। सब स्क्रीन पे जो सारी ये स्नो जमी हुई है, साफ करें इसको। आज का दिन जो है डिफिकल्ट डे होगा, लेकिन इंशाल्लाह ठीक ही रहेगा। वी हैव टू मेक श्योर कि ये सब विंडोज वगैरह जो है ना ये सब क्लीन हो, क्योंकि अगर ये नहीं होंगे तो फिर यू कैन नॉट सी एनीथिंग, और जब आप कुछ को नजर नहीं आएगा तो फिर जो है वो एक्सीडेंट्स होने के भी चांसेस होते हैं। So make sure that you all clear और सब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तगफिरुका बिल आखिरति रब्बि जल्लनि मुक़ीमत सलाति ज़ुर्रिय्यति रब्बि तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिल-मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। इन्ना रब्बी समीउद दुआ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। तो ये आज हमने निकल गए अपने काम पे, और इस वक्त जो है ये काफ़ी वेदर जो है ये इतना अच्छा नहीं है। यहाँ पे स्टॉर्म आ रहा है आज, काफ़ी लोग जो है वो जॉब नहीं कर रहे हैं इस वक्त, लेकिन बहरहाल somebody has to come out and do the job। बहुत सारे लोग जो है इस वक्त जॉब से निकले हुए हैं। सो आपको भी निकलना पड़ेगा, आप क्या कर सकते हैं। लाइफ डिफ़िकल्ट है इस कंट्री के अंदर, खासतौर पर जब ये स्टॉर्म्स वगैरह आते हैं। तो लेकिन घबराना नहीं चाहिए किसी भी चीज़ से, अल्लाह ताला मदद करता है। और ये आज जो है ये पहला स्टॉर्म आया है इतना जो वर्स्ट किस्म का है। इससे पहले जो स्टॉर्म आया वो उतने ऐसे नहीं थे। ये आज थोड़ा सा खतरनाक है। काफ़ी स्नो वगैरह स्लिपरी सब होगा यहाँ पे। ड्राइविंग जो है वो एक डिफ़िकल्ट टास्क रहेगी यहाँ पे इस वक्त।
लेकिन इंशाल्लाह सब बेहतर ही रहेगा, अल्लाह का करम रहेगा इंशाल्लाह। बस ये कि ड्राइव करते हुए मेक श्योर कि आपके पास गैप ज़्यादा हो गाड़ी के अंदर, ताकि आप स्लिप भी अगर हो तो आप दूसरी गाड़ी को हिट नहीं करें। और मेक श्योर करेंगे आपकी गाड़ी का जो विंड स्क्रीन है या जो हीटिंग डिफ्रॉस्टर है वो वर्क प्रॉपर करे, क्योंकि अगर ये आपका हीटिंग सिस्टम काम नहीं कर रहा हो, पहली बात तो है कि आप बहुत ट्रबल में आ जाएंगे सर। ठीक ठाक इस वक्त -10 के करीब हो रहा है। और दूसरी बात ये है कि फिर आपका ये विंड स्क्रीन सारी फॉगी हो जाएगी, आपको नज़र ही नहीं आएगा कुछ, तो आप ड्राइव कैसे करेंगे। तो ट्रैफिक तो खैर ठीक है, नॉर्मल चल रहा है। इस वक्त सुबह के तकरीबन 10 बज रहे हैं। ये देखो, ये यहाँ से यू टर्न अलाउ नहीं है, फिर भी ये बना रहे हैं अपने शॉर्टकट के चक्कर में दूसरों को ट्रैवल करो। यहाँ से बस हमें जो है ये हाईवे लेनी है, और देखते हैं कि हाईवे की क्या सिचुएशन है। बेसिकली जब स्ट्रॉम आता था हाईवे जो है वो थोड़ा बेहतर होती है ड्राइव करने के लिए। डिपेंड्स कि अगर वहाँ क्लीनिंग हुई हुई है तो, क्योंकि बहुत सारी हाईवे ऐसी हैं अगर आप 400 नॉर्थ की साइड पे जाएं तो वो सम टाइम इट्स वेरी डेंजरस टू ड्राइव, क्योंकि वो क्लीन नहीं होती है और स्लिपरी होती है और ब्लैक आइस होती है। तो वो फिर काफ़ी जो है ना वो डिफ़िकल्ट होता है, उसके अंदर एक्सीडेंट्स बहुत होते हैं, मल्टी व्हीकल कार एक्सीडेंट होते हैं। पायल्स ऑफ पायल्स, मतलब एक गाड़ी हो गई फिर पीछे से दूसरी आ रही है फिर तीसरी आ रही है, आपने अक्सर यूट्यूब वीडियोस में देखा होगा ये सब। तो वो जो है वो बहुत डेंजरस होता है इस तरह का वेदर के अंदर, क्योंकि लोग पीछे से जो लोग आ रहे हैं तो उनको नज़र नहीं आता है कि आगे क्या सिचुएशन है। वो अपनी स्पीड में आ रहे होते हैं और जब एक डेड पॉइंट पे पहुंचते हैं तो वो इट्स इट्स नॉट स्टॉपेबल, तो यू हिट, उसके अंदर इंजरीज होती हैं, उसके अंदर लोग मर भी जाते हैं। बस अल्लाह ताला सबके लिए आसानी पैदा करे। जैसे कि मैंने बताया कि ये मैं हाईवे पे ड्राइव कर रहा हूँ, तो हाईवे 401 ईस्ट मुझे जाना है सिटी ऑफ मार्कहम। अबाउट 40 किलोमीटर्स है यहाँ से, तो तकरीबन डिपेंडिंग अपॉन द वेदर अबाउट 45-50 मिनट्स तकरीबन यहाँ लग सकते हैं जाने में, क्योंकि इस वेदर की कंडीशन ऐसी है कि वो आप थोड़ा सा गाड़ी स्लो चलानी होगी, देखभाल के, बिल्कुल आराम से के चलाएं, ताकि आप भी सेफ रहें और दूसरे भी सेफ रहें। ऐसे
ट्रैफिक जैम है बिकॉज ऑफ स्ट्रॉम 401 गोइंग ईस्ट। ये मेरे साथ जो दूसरी हाईवे आ रही है ये है हाईवे 400 नॉर्थ। ये जो है नॉर्थ साइड पे जाती है बैरी की तरफ। ये हाईवे जो है 400 की जो मेरे लेफ्ट साइड राइट साइड पे है मेरे, ये वन ऑफ द डेंजरस हाईवे है इन वेदर। बिकॉज ये जो जैसे जैसे आगे नॉर्थ की तरफ जाते जाती है ऐसे ऐसे वेदर जो है यहाँ पे ज़्यादा ख़राब रहता है और बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं इस हाईवे के ऊपर नॉर्थ के ऊपर जाते हुए। मतलब एक एक टाइम में इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग काफ़ी एक्सीडेंट्स हुए हैं। 300 कार्स का पाइलअप, 500 कार्स का पाइलअप, इस तरह से बहुत एक्सीडेंट्स यहाँ पे हुए हैं और होते हैं इस वेदर के अंदर। ये आगे जो है मेरे ख्याल में ये एक्सीडेंट हुआ है इसकी वजह से ये सब जो है ये ट्रैफिक जैम है हर तरफ। और बिकॉज मुझे ये पुलिस या एम्बुलेंस या फायर फाइटर इनकी इमरजेंसी लाइट्स भी नज़र आ रही हैं, सो इट मीन्स देयर इज एन एक्सीडेंट या देयर इज एन एक्सीडेंट। एक्सीडेंट हो सकता है या कोई व्हीकल ख़राब हो गई है, डिसेबल हो गई है, कोई इस तरह का इशू आ गया है। मोस्टली जो है वो एक्सीडेंट के चांसेस होते हैं इस तरह के वेदर में। ये जो देखे मेरे सामने ये पुलिस की गाड़ी जो है ये फ्लैश कर रही है, आ, ये आपको नजर आएगी थोड़ी देर में। ये ट्रक है उसको रोका हुआ है। ये हाईवे की पुलिस है, ये ब्लैक कलर में ओपीपी करके। आई मीन देयर इज नो एक्सीडेंट, मेरे ख्याल में ये ट्रक जो है ना ये खराब हो गया है। ये हाईवे की पुलिस है और ये ट्रक डिसेबल हुआ हुआ है आई गेस। देयर इज नो एक्सीडेंट, अल्लाह का शुक्र है। हाईवे से अल्हम्दुलिल्लाह एग्जिट ले लिया है और अब आपको अंदर की सिचुएशन दिखाते हैं कि अंदर की सिचुएशन क्या चल रही है इस वक्त रोड्स की। सो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि भाई जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप डिस्टेंस रखें उतना बेहतर होगा, क्योंकि जब कभी कभी जो है वो गाड़ियाँ स्लिप होने लगती हैं, स्लिप होंगी तो फिर वो हिट होने के चांसेस में होते हैं। तो ये है, इस रोड का नाम है बेव्यू, बेव्यू एवेन्यू। और मैं जब यहाँ कनाडा में आया था तो मेरी जॉब भी यहाँ पे लगी थी, बीइंग एज अ सिक्योरिटी गार्ड। किसी दिन मैं सिक्योरिटी गार्ड के फीचर पे भी एक व्लॉग बनाऊंगा कि क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं और पे कितनी होती है और क्या सिलसिला है सिक्योरिटी गार्ड का। सो ये रोड की सिचुएशन है, इस वक्त स्नो काफ़ी तेज़ हो चुकी है और बस मुझे आज जो है वो इंशाल्लाह काम अपना कम जल्द से जल्द फिनिश करना है इसको, क्योंकि जितनी ये बढ़ती जाएगी उतना ज़्यादा ट्रबल स्टार्ट होता जाएगा। ये आगे जो इंटरसेक्शन आ रही है ये शेपर्ड है, इसी एरिया में मैं जॉब करता था अपार्टमेंट्स के अंदर, बीइंग एज अ सिक्योरिटी गार्ड। ये जो गाड़ी खड़ी हुई है ये जो यहाँ बसिंग सिस्टम है टीटीसी टोरंटो ट्रांजिट कमीशन, ये उनकी तरफ से थी और ये जो है सॉल्ट डाल रहे थे वॉकवे के ऊपर कि पैसेंजर जो है या जो बस से जो ट्रैवल कर रहे हैं, सबवे से जो ट्रैवल कर रहे हैं वो कोई स्लिप होके ना गिर जाए इनकी प्रॉपर्टी पे, इंजर्ड ना हो जाए कोई।
तो ये उसके लिए है। हैवी स्नो स्टार्ट हो चुकी है इस वक्त टोरंटो के अंदर, और ड्राइविंग जो है वो बिट चैलेंजेबल इस वक्त बन चुकी है। तो ट्रैफिक स्लो है, लेकिन बड़ा स्लो ही रहे तो बेहतर है, क्योंकि आप इस वेदर में आप यू कैन डू एनी क्रेजी थिंग्स। बहुत से ड्राइवर्स होते हैं जो स्टिल डू द क्रेजिंग थिंग्स, ड्राइव कर रहे होते हैं बस। और यहाँ पे मोस्टली जो है ये सिग्नल्स जो है, आप क्रॉस कर रहे हो तो आपको बहुत ख्याल रखना है कि ये इतनी स्पीड लिमिट हो कि आप गाड़ी कंट्रोल कर लें। इस तरह के वेदर में तो खास तरह बिल्कुल जो है ना वो आपको बहुत आराम से निकलना है। बड़े लेट हो जाए आप इट्स ओके, लेकिन बहरहाल आपने स्पीडिंग नहीं करनी है। अगर यहाँ पे टाइमर चल रहा है, टाइमर के हिसाब से क्रॉस करें। जहाँ टाइमर नहीं चल रहा वहाँ पे और चीज़ें होती हैं, जैसे हैंड ब्लिंक हो रहा होता है। अगर वो हैंड ब्लिंक हो रहा है सिग्नल पे, तो आप गाड़ी अपनी स्लो करके रखें, क्योंकि ट्रैफिक लाइट जो है किसी वक्त भी जो है ना वो येलो एम्बर होके फिर रेड हो जाएगी। उसके अंदर फिर जो है वो दोनों साइड, जो लेफ्ट बना रहा होता है और जो सामने से आ रहा होता है, वो दोनों के लिए डेंजरस होता है। ये जो है ये ट्री वगैरह जो ओवर साइज को जाते हैं तो उनको काट रहे हैं, या कोई अगर गिर जाता है तो उसको उठाकर ट्रिम करके मशीन में उसको ट्रिम कर देते हैं, पूरा बुरादा जैसे को बोलते हैं वो बना देते हैं। तो काम यहाँ पे चलता रहता है, चाहे वेदर जैसा भी हो। मुझे जहाँ जाना है मैं बस ऑलमोस्ट पहुंचने वाला ही हूँ। ये सारे हाउसेस बने हुए हैं लेफ्ट राइट के ऊपर। काफी स्नो है यहाँ पे इस वक्त, बहुत स्लो चलाना पड़ेगा। बस इस तरह के वेदर में ये सब होता है कि आपकी ये वाइपर हो गया, हीटर हो गया, विंडशील्ड वॉशर हो गया, ये सब चीज़ें जो है ना ये बहुत आपके परफेक्ट होनी चाहिए। अदरवाइज आप गाड़ी तो क्या साइकिल भी नहीं चला सकते। खैर साइकिल में तो सब नहीं होता, लेकिन बहरहाल व्हीकल की बात हो रही है, चाहे गाड़ी हो, चाहे ट्रक हो, चाहे ट्रेलर हो। ये सब चीज़ें जो है, आपका फ्रंट व्यू जो है वो ऑलवेज क्लियर होना चाहिए बिल्कुल। ये आ गया एक स्टॉप साइन, यहाँ से लेफ्ट करना है हमें। मुझे जाना है एक बिल्डिंग यहाँ पे,
मैं इसको देख रहा हूँ। यहाँ पे मोस्टली जो बिल्डिंग्स है उस पे नंबर लिखे होते हैं, तो वो आपको वहां से पता चल जाता है कि आपने जाना किधर है। फॉर एग्जाम्पल मुझे जाना है 108 डॉनकास्टर। सो अब मुझे जो है ये देखना है कि ये मेरा मैप तो दिखा रहा है कि मैं पहुंच गया हूँ। यस, मेरे ख्याल में मुझे थोड़ा सा मुझे बैक करना पड़ेगा। या ऐसे ही निकल जाता है। ये हम जा रहे हैं लोडिंग एरिया में, और बहुत एहतियात से करने के सामने जो है ना वो ज़्यादा स्पीड की तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। सर आप देख सकते हैं कि हैवी स्नो हो रही है इस वक्त यहाँ पे, और मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ, इधर ये ट्रक खड़ा हुआ है, और काम तो करना ही है बहरहाल, लेकिन क्या करें, लाइफ इज डिफिकल्ट, somebody has to come out, so we just be patient and drive through, everything will be okay inshallah. Okay, bye. ये अगेन कुछ रेजिडेंशियल एरियाज की तरफ से गुजर रहे हैं इस वक्त। ये यहाँ पे स्टॉप साइन आया, तो यहाँ पे बिल्कुल स्टॉप करना होता है। दिस इज कॉल्ड 4 वे स्टॉप साइन, तो जो भी पहले आता है वो रोकता है, और वही सबसे पहले वो भी आगे जाएगा। दोनों साइड पे ये घर हैं सारे, और ये टोरंटो का नॉर्थ यॉर्क का इलाका है, और एक बड़ी तादाद में यहाँ पे ईरानियन कम्युनिटी भी रहती है यहाँ पे, लेकिन वो ईरानी जो ईरान में रहते हैं उनसे थोड़े डिफरेंट हैं। जो आप इसको समझ लें, मॉडर्न ईरानी जो है वो यहाँ पे ज़्यादातर रहते हैं। और इस वक्त ये एक कमर्शियल एरिया है जहाँ मैं आया हूँ अभी। ये सारे दोनों तरफ जो है ये कमर्शियल हैं, ये कमर्शियल यूनिट्स हैं यहाँ पे। अ, एक प्लाजा टाइप का है दोनों साइड्स पे, और वहाँ पे जो है कमर्शियल यूनिट्स बनाए हुए हैं। इसके अंदर सिंगल यूनिट्स हैं और समटाइम मल्टी यूनिट्स हैं एक ही बिल्डिंग के अंदर। और काफ़ी इस वक्त स्नो हो रही है इस वक्त यहाँ पे, बहुत ज़्यादा, वेरी डिफिकल्ट टू ड्राइव। So, जैसे कि आप देख सकते हैं snow इस वक्त हो रही है, और इस वक्त थोड़ा सा ये लाइट वेदर, लेकिन बाहर काफ़ी स्नो ड्रॉप हो चुकी है इस वक्त। और मुझे जहाँ आना था मेरा काम हो गया, लेकिन मुझे वापस आना है। ऑलमोस्ट 45 किलोमीटर मुझे वापस जाना है। होपफुली विल बी ओके इंशाल्लाह। So, जैसे कि आप देख सकते हैं snow इस वक्त हो रही है, और इस वक्त थोड़ा सा ये लाइट वेदर, लेकिन बाहर काफ़ी स्नो ड्रॉप हो चुकी है इस वक्त। और
मुझे जहाँ आ रहा था मेरा काम हो गया, लेकिन मुझे वापस ऑलमोस्ट 45 किलोमीटर मुझे वापस जाना है। होपफुली विल बी ओके इंशाल्लाह। बिकॉज ऑफ द वेदर हमने कहा चलो यहाँ से एक कॉफ़ी शॉप है, यहाँ से कॉफ़ी ले लेते हैं। काफ़ी जो है सब बिजी हो रहा है। ये सामने एक कन्वीनियंस स्टोर है और यहाँ पे जो है ये एक सामने भी है। दो ये एसओ का गैस स्टेशन है, काफ़ी मशहूर फेमस चेन है यहाँ पे। ये सामने अंदर टिम हॉर्टन्स की कॉफ़ी शॉप है और ये यहाँ पे सब ऐसे ट्रैफिक चल रहा है यहाँ पे। मीडियम साइज ऑरेंज पीको डबल डबल एंड प्लेन croissant। ओके, ये हमारे पास ये कॉफ़ीज वगैरह हैं। ये मेरा नाश्ते का सामान तो आ गया है, नाश्ता नहीं है, आफ्टरनून का। तो ये छोटा सा कन्वीनियंस स्टोर होता है यहाँ पे। ये सब यहाँ पे ये मिल रही हैं, ये सब टिम हॉर्टन्स वगैरह है। और यहाँ पे ये कोल्ड वगैरह की चीज़ें भी मिलती हैं अगर आपने बेवरेज वगैरह चाहिए तो। ये सब सॉल्ट रखी हुई है यहाँ पे, अगर आपको सॉल्ट चाहिए बर्फ़ में डालने के लिए, मेल्ट करने के लिए, आपको सॉल्ट भी मिल जाएगी। बहुत मैसी वेदर हो रहा है इसको, बहुत ज़्यादा मैसी वेदर हो रहा है, लेकिन बहरहाल अब क्या कर सकते हैं, ये लाइफ है यहाँ पे। एंड जैसा कि मैंने कहा कि द गुड थिंग इज़ नॉट एवरी डे। सो ये देखा मेरे ट्रक के अंदर कितना बड़ा ये आइस का ये जमा हो गया यहाँ पे। इसको भी क्लीन करना पड़ेगा पहुँचने के बाद। अब जो है ये एक नया किस्म का स्टॉर्म में कन्वर्ट हो गया है। पहले स्नो हुई थी, अब जो है ये आइस पैलेट्स हो रहे हैं इस वक्त, या फ्रीजिंग रेन समझ लें। फ्रीजिंग रेन हो रही है इस वक्त और ये जो है बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े हैं, ये बारिश की सूरत में हो रहे हैं यहाँ पे। और अब स्नो नहीं हो रही है, लेकिन क्या है कि इसको ये काफ़ी डेंजरस होता है क्योंकि ये फ्रीज हो जाता है, उसके बाद फिर चलने में प्रॉब्लम होती है और काफ़ी सारे मसले फ्रीजिंग रेन के अंदर होते हैं। तो सुबह तो स्नो हुई थी, अब ये फ्रीजिंग रेन के अंदर कन्वर्ट हो गया स्टॉर्म। तो बस अल्लाह का शुक्र है, चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह सब प्रॉपर तरीके से काम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको जो है सारे ये अपडेट्स दिखा रहा हूँ कनाडा के स्टॉर्म के अंदर। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ रही होंगी। अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट भी करें ताकि पता चले कि भाई किस तरह से मज़ीद इसको बेहतर बना सकते हैं। मैं जा रहा हूँ वापस अब टोरंटो से मिसिसागा अपने क्लाइंट के पास, उनको उनकी शिपमेंट देनी है, एंड देन आई विल बी बैक टू माय यार्ड एंड गो टू होम इंशाल्लाह। ट्रैफिक ठीक है, ट्रैफिक इतना बुरा नहीं है, बहुत अच्छा ट्रैफिक चल रहा है इस वक्त। टाइम भी इस वक्त इतना कोई ज़्यादा नहीं हुआ है, इस वक्त ऑलमोस्ट 1 PM, दोपहर का 1 बज रहा है। तो अदरवाइज तो अगर 3-4 बजे का टाइम होता तो ट्रैफिक का काफ़ी प्रॉब्लम आता है उस टाइम पे। ये जो है स्नो क्लियर करने का एक ट्रक है, इसके अंदर पीछे जो है ये वार्निंग साइन लगा हुआ है कि आप जब इसके पास से गुजर रहे हो तो बी केयरफुल होकर जाएं। और ये आगे जो है इसके अंदर ब्लेड लगा हुआ है जो स्नो को मूव कर देता है। और इसके मिडिल में देखें एक व्हील येलो कलर का चल रहा है, इस पर सॉल्ट है। तो ये सॉल्ट जो है ना ये स्प्रे करता हुआ जाता है और काफ़ी इसके अंदर जो है ये अच्छा ट्रक मतलब इक्विपमेंट है। और ये
हाईवेज वगैरह बड़े आराम से मतलब ये क्लियर कर देता है। बेहतरीन किस्म का इक्विपमेंट है ये कैमरा के अंदर। आपको दिखा दो ये। मैं जो हूँ बस अपने एंड की तरफ जा रहा हूँ काम के, और अल्लाह का शुक्र है कि जिस काम से निकला था वो काम हो गया है, और वापस भी आ गया हूँ जहाँ मुझे आना था वापस। तो सब ये कि अपने घर की तरफ मेरी तैयारी है, और मैं जो उसके बाद खाना वाना खा के नमाज़ पढ़ के मैं दोबारा किसी काम से निकलूँगा। ये कि इंशाल्लाह मैं ये फिर मैं वीडियो वगैरह एडिट करके पोस्ट करूँगा। ये सामने ये वॉलमार्ट है, प्लाजा वॉलमार्ट का सुपर स्टोर, यहाँ पर हर चीज़ मिलती है यहाँ पे। और आगे जो है ये रोड क्लोज हो रही है, ये आगे जो है ये गोल्फ क्लब आ रहा है। इस समर के टाइम में ये व्यू जो है ये बहुत ही खूबसूरत लगता है, कि सारा जो है ना ये ग्रीन हुआ हुआ होता है सब समर में। ये जो हिल नज़र आ रही है आपको पहाड़ टाइप का, ये सब ग्रीन हुआ हुआ होता है, और बहुत ही खूबसूरत लगता है ये व्यू उसका। यहाँ से जब गुजर होता है ये गोल्फ क्लब है, यहाँ पे काफ़ी लोग आते हैं यहाँ पे गोल्फ खेलते हैं। मेंबर क्लब है इनका शायद। अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो टू एवरीवन। आज का दिन जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ऑलमोस्ट एंड पर ही है। काम हम सब हो गया, बस वापसी की तैयारी है। रात हो गई है, शाम हो गई है। इस वक्त शाम के 6 बज रहे हैं और मैं अब वापसी की तरफ जा रहा हूँ। तो दिन जो है काफ़ी मैसी गुजरा है आज का, और काफ़ी जो है ये सुबह में तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉर्म आया था, स्नो वगैरह काफ़ी। उसके बाद विंड विंड विंडी बहुत हो गया था, फिर फ्रीजिंग रेन हो गई। तो फ्रीजिंग रेन होने से बस ये थोड़ा सा शायद कह सकते हैं आपके फ़ायदा हुआ है कि स्नो जो है वो काफ़ी मेल्ट हो गई है वो, और इतना वो ड्राइववेज पे या वॉकवेज पे इतनी स्नो नहीं है। लेकिन बहरहाल फिर भी वो जब टेम्परेचर डाउन होगा तो फिर ये फ्रीजिंग की तरफ चली जाएगी। उसके अंदर क्या होता है कि स्लिप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो बहरहाल अब सुना है कि सैटरडे को भी काफ़ी बड़ा तूफान आ रहा है यहाँ पे स्नो का। लेकिन बहरहाल अगर वीकेंड पे है तो चलो, वीकेंड पे तो चलो ठीक रहता है। वीकडेज में ज़रा मुश्किल हो जाता है कि अगर आपको काम पे जाना है, जॉब पे जाना है, देन इट्स रियली डिफ़िकल्ट टू ड्राइव, और उसमें काफ़ी फिर इश्यूज भी आते हैं ड्राइविंग के, और एक्सीडेंट और डिलेज और व्हाटएवर। तो बस ये सब आज का अल्लाह का शुक्र है कि अच्छा टाइम गुजर गया, और इस वक्त टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा नहीं है। आई बिलीव -1 के आसपास होगा। तो -1 और -2, -3, 5 जो है ना, उतना ज़्यादा का टेम्परेचर आप फील नहीं करते यहाँ पे। हालांकि अगर हम अपने बैक होम में देखें तो वो 15 डिग्री के बाद ही जो है वो सर्दी लगनी शुरू हो जाती है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा जो है वो -1 वगैरह जो है कोई ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं है। बस ये कि आपने प्रॉपर ड्रेसिंग की हुई हो तो बिल्कुल ठीक है, और अगर ड्रेसिंग वगैरह प्रॉपर नहीं की हुई तो फिर इसका मसला है। बस मैं ये ऑलमोस्ट पहुंचने वाला हूँ, और कल का फिर इंशाल्लाह और एक और दिन स्टार्ट करेंगे। बस सबसे अच्छा ये हुआ कि ये बारिश फ्रीजिंग रेन हो गई, उसकी वजह से जो है ये सारी आइस जो है मेल्ट हो गई है, तो आसानी हो गई थोड़ी। बर्फ़ आपको साफ नहीं करनी पड़ी, खुद ही जो है वो
बर्फ ड्रेन हो गई है बारिश अभी भी, लेकिन बारिश इतनी नहीं है जितनी, अगर ये बारिश नहीं होती तो फिर तो बहुत ज्यादा होती। अभी तो देखें सारे रोड वगैरह सब क्लीन हो गए। तो ये था आज का हमारा डे का व्लॉग। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो अपनी कीमती राय से जो है इन्फॉर्म करें कि भाई कैसा रहा, कैसा लगा आपको। और ये जो सारे यहाँ के वर्किंग है सब कनाडा की, जो हम लोगों को यहाँ पे सुबह से लेके, लाइफ इजी नहीं है लेकिन बहरहाल दिस इज, ये जो स्ट्रॉम है ये एवरीडे नहीं होता है। तो अगर विंटर में आगे दो चार पांच स्टॉर्म आ गए तो कोई बात नहीं, इस पार्ट ऑफ लाइफ है, घबराना नहीं चाहिए इससे। तो एज लॉन्ग आपका आपकी व्हीकल फिक्स है देन यू शुड बी ओके। और अगर व्हीकल में कोई प्रॉब्लम है तो फिर नहीं है फिर। तो फिर चलें बहरहाल, मिलते हैं इंशाल्लाह एक दूसरे न्यू व्लॉग के अंदर। उम्मीद है कि आपको आज का ये पसंद आएगा। एक आप थोड़ा सा, आई डोंट नो कि ये थोड़ा सा लॉन्ग हो जाएगा आज का व्लॉग, लेकिन बहरहाल क्योंकि सारा डे की वर्किंग है तो फिर इसमें थोड़ा टाइम तो लगेगा इसके अंदर। तो चलें, बहुत शुक्रिया आप लोगों का चैनल को टाइम देने का, सब्सक्राइब करने का। मिलते हैं इंशाल्लाह।